हेलो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम टू लर्निंग। वी आर स्टैंडर्ड इकोनॉमिक्स। वी आर गोइंग विद इंडियन इकोनॉमी बिफोर इंडिपेंडेंस अंडर द ब्रिटिश रूल, वेयर वी हैव कंप्लीटेड थ्री पार्ट्स ऑफ इट एंड दिस इज द फोर्थ पार्ट ऑफ दिस पर्टिकुलर, वेयर वी आर गोइंग टू कंप्लीट द लास्ट फोर पॉइंट्स ऑफ दिस इंडियन इकोनॉमी बिफोर इंडिपेंडेंस। सो वी हैव कंप्लीटेड टोटल 9 पॉइंट्स, वेयर रेलवे, फर्स्ट रेलवे वॉज बीन सेटअप इन 16th April 1853, you have to remember, first train was between Boribandar to, we can say, Thane. Roadways, we find that we have 447,105 kilometers of roadways, in that 32% are concrete or pakka roads and 68% is kacha roads. Bank, when we talk about bank, it is from 770 to 1946. There were 700 private banks which were been established. Again, we find that in that RBI was the apex bank which was established in 1935. Then after social structure, our wrong practices, Indian having some of the wrong social practices which was been abolished by the Britishers, that is Sati Pratha as well as female infanticides. So killing of female infanticide was again was a crime that time, lekin wo humare ne nikal diya. Agriculture sector, there was a poor farmer who was growing different types of crops और वो crops की वजह से ही ये Britishers attract होके आए, और वहाँ पर we find that there was a high revenue collection which was being charged by the Britishers to the Indian farmers via ज़मींदार, ज़मींदार के वे पे उन लोग ने ये कर दिया। अगेन लैंड रेवेन्यू, वी फाइंड दैट देर वॉज डिफरेंट रेवेन्यू सिस्टम, इट वॉज बाई द ओनर्स directly paying, by the farmers directly paying to the state, that is Rotwari. It was by paying to the king, that is Mahalwari. It is paying to the zamindars, where zamindars, in that we have learned in detail that zamindar used to collect half of the produce product from the farmers. So it became again a major problem for the Indian farmers, and is wajah se us time pe Indian farmers poverty mein aa gaye aur wo poverty mein the. Then we studied about the high rate of taxes. There, Dadabhai Nauroji, according to Dadabhai Nauroji, they have calculation in 1876 that rich people are paying only 8% of their total income, and where we find that poor people are paying 15% of their income as a tax. So, ye cheez bahut unbalanced tha. Then after high rate of excise and customs, where our products which are been exported to the country forcefully, okay, remember forcefully, there was up to 15% of custom duty which was being charged, and वहाँ से जो goods आते थे वो 2.5% import पे रहते थे. So we find that कि हमारे ऊपर ज़्यादा tax लगता था. So ये चीज़ हो, again they made us to forcefully to purchase salt which was been brought from the Britain, where salt was in abundant in India, and इसके वजह से गांधी जी started the Dandi March, सत्याग्रह against this Britishers. तो ये सब चीज़ें हुई थी उस time पर. Again we find that industrial policy, it was from the 1750 to 1830, 80 years of industrial revolution in the Britain और इन द इंग्लैंड वी कैन से, और वहाँ पे जो डिफरेंट कंपनीज डिफरेंट इंडस्ट्रीज बनी उसके अंदर रॉ मटेरियल किसका जाता था, इंडिया से जाता था. तो वो देयर द इंडस्ट्रियलाइजेशन रेवोल्यूशन स्टार्टेड एंड द रॉ मटेरियल्स विच वॉज बीन नीडेड, इट वॉज बीन प्रोड्यूस, इट वॉज बीन ग्रोन, इट वॉज बीन गिवन फ्रॉम इंडिया टू द इंग्लैंड. फोर्सफुली प्रोड्यूस करते थे यहाँ पे ब्रिटिशर्स फार्मर्स के पास से, एंड वो पूरा चीज़ वहाँ पे लेके जाते थे एज अ रॉ मटेरियल. अगेन लास्टली वहाँ पे प्रोडक्शन करते एंड यहाँ पे वापस लाके वो लोग हाई प्राइस पे बेचते थे. सो दिस वर द 9 पॉइंट्स विच वी हैव कवर्ड, एंड आई हैव गिवन अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन और अ की वर्ड्स टूवर्ड्स यू, बिकॉज एवरी टाइम रिवाइजिंग इज नेसेसरी. इफ़ यू रिवाइज यू हैव अ प्रॉपर आइडिया कि ये पॉइंट में क्या हुआ, बिकॉज एवरी टाइम सिर्फ एक बार पढ़ने से नहीं याद रहेगा, यू हैव टू रिवाइज. सो दैट्स वाई आई मेड दिस इंटू थ्री पार्ट्स और फोर पार्ट्स. क्यों? बिकॉज हमको पता चले, हम डिटेल में 5-5 पॉइंट्स याद करेंगे तो हमको ज़्यादा याद रहेगा. एंड फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट लेक्चर यू हैव सीन, सेकेंड लेक्चर यू हैव सीन, रिवाइज फ्रॉम फर्स्ट लेक्चर वेन यू आर गोइंग टू द सेकेंड लेक्चर. अभी हम थर्ड पार्ट कर रहे हैं, फोर्थ पार्ट कर रहे हैं. सो यू फाइंड दैट
कि फर्स्ट सेकेंड थर्ड लेक्चर पूरा रिवाइज करो एंड देन आफ्टर यू स्टार्ट विद द फोर्थ लेक्चर. सो यू हैव अ बेटर आइडिया एंड अ कंप्लीट नॉलेज अबाउट दिस पर्टिकुलर सब्जेक्ट और अ चैप्टर. सो टूडेज वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट द पॉइंट दैट इज इकोनॉमिक एक्सप्लोटेशन. So how Britishers did economically exploitation, how exploitation was being done towards our Indian artisans. Then after you find that what was the investment pattern of Britishers in India. So ये सब जो questions आ सकते हैं exam के अंदर as a 2 marks questions. So again payment burden. So what was the payment burden was being charged to the Indians. तो ये जो 4 points remaining है, it is again most important and you have to remember it. So we'll quickly start with the first one, that is economic exploitation for our lecture. So economic exploitation मतलब क्या? Exploitation मतलब मैंने बोला कि overburden. Overburden मतलब ज़्यादा काम कराना, हद से ज़्यादा काम कराना वही पैसे के अंदर, नहीं तो उससे कम पैसे के अंदर. That is called exploitation. तो economically मतलब money matter के अंदर exploitation कैसे? कि भाई उन लोग की खुद की कंट्री को ज़्यादा बेनिफिट हो, इस वजह से उन लोग ने ये एक्सप्लोटेशन हमारे ऊपर किया. हमारे यहाँ पे स्लेवरीज लाई, हमारे यहाँ पे पॉवर्टी लाई, हमारे फार्मर्स के ऊपर हाई रेवेन्यू टैक्सेस लगाए. तो ये सब चीज़ें करते उन लोग को क्या मिला? दे हैव जनरेटेड गुड रेवेन्यू फॉर देयर ओन कंट्री, नॉट फॉर आवर सेक. हमारे यहाँ पे एक्सप्लोटेशन करने से उनको फ़ायदा क्यों हुआ? कि उनको यहाँ पे अपना बिल्डअप करना था. So this is why you find that still there are a good developed nation and we are still lacking because of this 190 years where Britishers have exploited us. Main thing is the exploitation which was been done by them. So Indian agriculture was exploited by high land revenue collection system. मतलब जो भी production हो वो जमींदार आधा खा जाता था, तो आधे में वो कितना घर चलाएगा उसके ऊपर भी Britishers बोलेंगे कि भाई लोन लिया है तो लोन भरो. इसके ऊपर ये मनी लेंडर्स बोलेंगे. तो ये सब चीज़ें होती थी. तो दिस इज हाउ टोटली एक्सप्लोटेशन वॉज बीन डन एंड दैट एक्सप्लोटेशन पॉलिसी एक्चुअली वॉज अडॉप्टेड बाई द ब्रिटिशर्स. नाइन, नेक्स्ट वन दैट इज एक्सप्लोटेशन ऑफ आर्टिशियंस. आर्टिशियंस कौन है? हमारे यहाँ पे जो पॉटरी मेकर है, जो हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट्स बनाते हैं, हमारे यहाँ पे जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ गेम्स जो क्ले से बनाते थे, वो पूरा चीज़ आर्टिशियंस थे, पेंटिंग्स बनाते थे. देर आर वेरी गुड स्क्रप्चर्स, पेंटर्स, वी कैन से आइडल मेकर्स, एवरीथिंग वर देयर. तो उन लोग के पास से ये ज़्यादातर क्या करते थे, ये सब चीज़ें हैंडी प्रोडक्ट्स और वी कैन से पेंटिंग्स वॉज बीन परचेज विद अ वेरी लेस प्राइस. मतलब फॉर एग्जाम्पल 1000 रुपये की एक पेंटिंग रखी है, 1000 रुपये की एक पेंटिंग, सो 40% लोअर प्राइस देते थे. मतलब वो 1000 की जगह पर 1000 नहीं देंगे, वो कितना लेंगे? दे विल ओनली गिव 600 रुपीज़ तो देंगे ही नहीं. कौन? ब्रिटिशर्स. सो दिस इज हाउ आर्टिशियंस आर एक्सप्लोइटेड, कि जितने प्राइजिंग ने वो लोग बेच रहे उससे 40% अप टू 40%. ओके, इट इज़ नॉट एवरी टाइम 40%, बट अप टू 40% तक वो लोग प्राइस कम करते लेते थे हमारे यहाँ पे, हमारे फार्म आर्टिशियंस के पास से. एंड वॉट डे ट्राई टू डू, वो वर्ल्ड लेवल पे जाके उसकी नीलामी करते थे, ऑक्शंस करते थे, बेच देते थे. सो दिस इज़ हाउ दे ट्राई टू अर्न प्रॉफिट. तो अल्टीमेटली यहाँ पे एक्सप्लोइट तो कौन हो रहा है? हमारे आर्टिशियंस. सो दिस पर्टिकुलर पेंटिंग्स, मॉन्यूमेंट्स, स्क्रप्चर्स, डिफरेंट हैंडी प्रोडक्ट्स आर बीन परचेज बाय ब्रिटिशर्स फ्रॉम अस विद अ वेरी लेस अमाउंट ऑफ प्राइस. एंड जो बेसिक कॉस्टिंग हो, कॉस्ट प्राइस भी नहीं, उससे कम प्राइस में वो परचेस करके वहाँ पे वर्ल्ड लेवल पे हाई प्राइस में बेच देते थे. अगेन दूसरी साइड पे ब्रिटिशर्स रूल्स के अंदर वो लोग ने क्या कि हमारे यहाँ पे जो चीप गुड्स है उसका सेम मैन्युफैक्चरिंग उन लोग ने कहाँ पे? ब्रिटिशर्स में चालू किया, और वो चीज़ यहाँ पे लाके कॉम्पिटिशन कर दिया. कॉम्पिटिशन ने पर्पजफुली बेचना कर दिया. एंड हमारे यहाँ पे जो स्मॉल इन्वेस्टर्स थे उसको पूरा मार्केट डाउन हो गया. तो किसकी वजह से? ब्रिटिशर्स की वजह से. सो दिस एडॉप्शन ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ पॉलिसी एंड डिफरेंट थिंग्स विच हैव डन ब्रिटिशर्स, इसके अंदर हमारे जो पूर फार्मर्स, पूर इन्वेस्टर्स, पूर बिजनेसमैन सब लोग एक्सप्लोर्ड, एज वेल एज पूर आर्टिशियंस. क्यों पूर बोला? बिकॉज इन लोग ने बना दिए, दे वर नॉट देयर, बट दे मेड देम बाय टेकिंग दिस पर्टिकुलर गुड थिंग्स एट अ वेरी नॉमिनल प्राइस. नाउ द नेक्स्ट टॉपिक कम्स, दैट इज द इन्वेस्टमेंट पैटर्न. व्हेन वी टॉक अबाउट इन्वेस्टमेंट पैटर्न, ब्रिटिशर्स ने यहाँ पे सिलेक्टिव इन्वेस्टमेंट किया. सिलेक्टिव क्यों? व्हाई? दोज थिंग्स विच आर हेल्पफुल टू देम
उन लोग को उन लोग की कंट्री में ले जाने के लिए, उन लोग की कंट्री का डेवलपमेंट करने के लिए, हाई प्रॉफिट कमाने के लिए जो बेनिफिट हुआ वो चीज़ ही हमारे यहाँ पे बनाया, हमारे इकोनॉमी ग्रो करने के लिए कुछ नहीं बनाया, ठीक है, रिमेंबर दैट. सो ऑल दोज ओनली इन्वेस्टमेंट विच इज़ बेनिफिटेड टू देम, बेनिफिटेड टू देम मतलब बेनिफिटेड टू देयर ओन कंट्री, दैट इज़ ब्रिटेन, इंग्लैंड, दे सेटअप दैट इज रोडवेज एंड रेलवेज, उन लोग को काम लगता है ट्रांसपोर्टेशन के लिए. ट्रांसपोर्टेशन किसकी, खुद के लिए नहीं, उन लोग को जो गुड्स चाहिए इंडिया से एज अ रॉ मटेरियल, कहाँ पे, उस उन लोग की कंट्री में लेके जाने के लिए, तो इस वजह से उन लोग ने बनाया. देन डिफरेंट गुड्स, डिफरेंट रॉ मटेरियल्स, अगेन कॉटन, इंडिगो, मुस्लिन, वी फाइंड द डिफरेंट क्लोथ्स, डिफरेंट फूड आइटम्स, हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट्स, एवरीथिंग वॉज बीन टेकन अप बाई हियर टू देयर कंट्री. क्लियर, अगेन कोहिनूर याद कर लो भाई, यहाँ पे तो नहीं लिखा लेकिन याद कर लो, कोहिनूर कौन लेके गया, यही लोग लेके गए थे हमारे यहाँ पे, जो डायमंड था बड़ा सा. सो दिस पर्टिकुलर थिंग दैट दे मेड, इन्वेस्टमेंट पैटर्न क्या करवाया कि ये सब चीज़ें बनाने के लिए उन लोग की कंट्री में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया, तो ये सब चीज़ें काम लगेगी एज अ रॉ मटेरियल, हमारे यहाँ से लेबर, हमारे यहाँ से मशीन, सब कुछ बना के वहाँ पे गया और हमको ऐसे ही छोड़ गए. दूसरी बात कि यहाँ पे टेक्निकल एजुकेशन जितना उन लोग को हेल्प होगा उतना ही हमको दिया है, ज़्यादातर नहीं दिया. सो दे स्टार्टेड कॉलेजेस फॉर मेडिसिन, सिविल इंजीनियरिंग, बिकॉज सिविल इंजीनियरिंग क्यों, क्योंकि अच्छे बड़े बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर्स बनाने थे, तो इस वजह से सिविल इंजीनियरिंग, बड़ी मशीनरीज बनानी थी, तो मेडिसिन, मेडिकल लाइन, बिकॉज वी इंडियन, इंडिया के अंदर इतने सारे हर्ब्स है भाई कि वो मेडिकल मेडिसिन है, मेडिकल क्रॉप्स है, इसकी वजह से दे स्टार्टेड लर्निंग ऑन मेडिसिन. देन आफ्टर दे फाइंड दैट PWD पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट के अंदर ये सिविल इंजीनियर्स लगा दिए, कॉलेजेस स्टार्ट किए, इन लोग को लगा दिए और ब्रिटेन में जाके लेके गए वहाँ पे काम करने के लिए. अगेन साइंस एंड टेक्नोलॉजी हमको कभी नहीं पढ़ने दिया, साइंस एंड टेक्नोलॉजी हमें कभी भी पढ़ने नहीं दिया. सो दिस मेड वॉट कि ओनली सिलेक्टिव इन्वेस्टमेंट पैटर्न्स वॉज बीन डन बाई दी ब्रिटिशर्स, कि जो इन लोग को एक्चुअली हेल्प बेनिफिटेड हो रहा था वही चीज़ बनाई, वही इंडस्ट्रीज बनाई, वही पर्टिकुलर फील्ड के अंदर नॉलेज दिया, एंड अपार्ट फ्रॉम दैट नथिंग इज बीन गिवन टू अस. सो दिस इज़ वॉट हैपेंड बाई अंडर दैट एरा बाई द ब्रिटिशर्स, एंड सम ऑफ द थिंग्स विच आर बीन मेड, इट इज़ नॉट फॉर अवर गुड पर्पस और अवर इंडियन पर्पस, इट इज़ फॉर देयर ओन पर्पस, दैट इज रेलवेज, रोडवेज एंड डिफरेंट मशीनरीज, केमिकल, हैवी इंडस्ट्रीज और वी कैन से सिविल इंजीनियरिंग और कॉलेज वॉज स्टार्टेड बाई देम, खुद के लिए, अपने लिए नहीं, ठीक है. लास्टली पेमेंट बर्डन, तो पेमेंट बर्डन की बात करूँ तो वॉट इज पेमेंट बर्डन, पेमेंट बर्डन इज नथिंग बट वी कैन से हियर दैट कि दोज आर्मी ऑफिशियल्स और दोज ब्रिटिश ऑफिशियल एट द हाई पोस्ट, तो उन लोग को आफ्टर रिटायरमेंट क्या चीज़ मिलेगा, खाने पीने के लिए पैसे कहाँ से मिलेंगे, तो वो पेंशन या एक टाइप का चीज़ जो बोले वो कहाँ से मिलता था, हमारे पास से मिलता था, तो हमारे पास से जो टैक्स कलेक्ट करते थे वो पूरा चीज़ किसको जाता था, वो पूरा चीज़ इन लोग को जाता था, तो टैक्स तो भरते थे, वो इनका इनकम था, लेकिन उसके अलावा एक और चीज़ हमारे पे लगाते, दैट इज़ होम चार्जेस. होम चार्जेस मतलब ये जो पूरा इकोनॉमी है इंडिया उसको सुरक्षित करने के लिए, उसको अंदर जो एडमिन के अंदर काम करने के लिए, ये डेवलपमेंट करने के लिए, तो उन लोग को जो एडमिन है, तो उन लोग को आफ्टर जॉब क्या मिलेगा, पैसे कैसे मिलेंगे, कहाँ से मिलेंगे. सो एवरीथिंग वॉज बीन गिवन इंक्लूडेड इन दिस पर्टिकुलर होम चार्जेस, एंड वो पैसे भी हमारे पास से लेते थे. तो वेरियस पेमेंट्स वर बीन मेड, तो हमारे इंडिया के अंदर जो लोग ऑफिसर्स काम कर रहे हैं, जो लोग रिटायर्ड ऑफिसर्स हैं, जो लोग यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन में काम करते हैं, उन लोग को पैसे होम चार्जेस के नाम पे हमारे पास से कलेक्ट करके देते थे. सो होम चार्जेस आर मेड ऑफ 3 कॉम्पोनेंट, दैट इज इंटरेस्ट, पेमेंट ऑफ डेट एंड सम ऑफ द मिलिट्री चार्जेस विच आर बीन इंक्लूडेड. और ये जो ब्लू लाइन में, सेकेंड लाइन में लिखा है, दिस आर द ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी विच इंडिया पे टूवर्ड एडमिनिस्ट्रेशन, मेंटेनेंस टू द रिटायर ऑफिसर एंड अदर एक्सपेंस इंकर्ड बाई द ब्रिटिशर्स टूवर्ड्स मेंटेनेंस ऑफ देयर कॉलोनी. हमारे के लिए कुछ नहीं, उन लोग की कॉलोनी के लिए, उन लोग के रिटायर ऑफिसर्स के लिए एज अ पेंशन, मेंटेनेंस
और उन लोग के एडमिन डिपार्टमेंट के लिए जो सैलरी चाहिए, तो ये पूरा ह्यूज अमाउंट कहाँ से लेते थे? हमारे नाम पे लेते थे, हमारे पास से लेते थे, और उसको बोलते थे होम चार्जेस, बिकॉज वो हमारी सुरक्षा कर रहे हैं, ऐसे हमको बोल के वो पैसे ले रहे थे। सो दिस पर्टिकुलर थिंग वर बीन मेड दैट टाइम। तो अल्टीमेटली एक टाइप का उन लोग के ऑफिसर्स के लिए पेंशन बन गया, ये चीज़ एज अ पेंशन बन गया। आफ्टर रिटायरमेंट ऑल्सो दे गेट मनी, उन लोग के जो भी खर्चा करना है तो वो पैसे हमारे पैसे से खर्चा करते थे। तो ये सब चीज़ें इन लोग ने ला दी। सो वी फाइंड दैट दिस होम चार्जेस इंक्लूड्स इज नथिंग बट वेन यूर द वर्ड दिस मीनिंग कम्स यू हैव टू राइट दिस सेकंड लाइन, देर इज अ ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी इन विच इंडिया पेड टूवर्ड्स डिफरेंट एडमिनिस्ट्रेशन मेंटेनेंस ऑफ रिटायर ऑफिसर्स एंड अदर एक्सपेंस इनकर्ड बाई द ब्रिटिश ऑफिशियल्स और ब्रिटिशर्स towards maintaining their colony, okay, their colony. This particular expenses are called home charges. Clear? इसके अंदर three component include है, that is interest payment of debt and some of the military charges which are been there. Lastly, जब वो छोड़ के गए तो हमारे यहाँ पर पूरा जो richness for culture, for different heavy crops, पूरा devastating कर दिया, devastating मतलब पूरा destroyed करके चले गए। So this is how you find that India from finally British left from 1947, that is 14th of August midnight. And then after our India started growing, कैसे grow हुआ, कैसे चीज हुआ, this is the second part where we are going to learn in our next lecture, India after independence, Indian economy as after independence. I hope you are being clear with all the 13 points. If you still find any doubt, any query, any questions, you can just call or message me on my number. Thank you.